अच्छा। ठीक है, ठीक है दिलराज जी। जी। बहुत बढ़िया। ठीक है, दिक्कत नहीं। सांस लेना है, सांस छोड़िए। बढ़िया, बहुत अच्छा, ठीक था। सांस खींचना, सांस छोड़िए। परफेक्ट, ठीक है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलो, इस तरफ करके लेटना है मेरे तरफ वही एक कंधा में। हाँ बस, है, सांस छोड़िए। बहुत अच्छा, परफेक्ट। चाह रहे तो वही नहीं। ठीक है, दिक्कत नहीं। चलो, बस तरफ सेम इस तरफ। अभी कुछ जहाँ पेन करता है अभी वहाँ पे कुछ सही बुझाया। अच्छा, रिलीफ लग रहा है वहाँ पे अभी। आइए बाकी अभी ट्रीटमेंट। सांस लेंगे, सांस छोड़िए। बहुत अच्छा, परफेक्ट, एकदम रिलैक्स। सांस लेना है, सांस छोड़िए। बढ़िया, ठीक है। शॉर्ट है थोड़ा, अलाइनमेंट करेंगे इसका भी। अभी शॉर्ट है इसका, देखते हैं। ठीक है, लूज रखिएगा। सांस लीजिए, सांस छोड़िए। ओके, ठीक है। सांस खींचिए, सांस छोड़िए। बढ़िया, रिलैक्स। कंधा में दर्द था जो उसके लिए। ठीक है, अभी मूव करिए, वॉक करके दिखाइए हमको। आइए, चलिए, तेज तेज चलिए। ठीक है, अभी कैसा है? ठीक, जो दर्द वर्द था अभी कैसा लग रहा है अभी? आराम है। आराम है। ये शोल्डर वाला जो कंधा ही बता रहे थे अभी, ठीक है। वो जो बैक पेन के बारे में था, क्या कहेंगे जब आए थे और अभी के ट्रीटमेंट के बाद? बहुत अंदर है अभी। रिलीफ है। चलिए, ठीक है। एक 4 एक्सरसाइज और बताएंगे, 2 दिन के बाद फिर आपको 1 दिन और बुलाएंगे, ठीक है। ठीक है।